हेलो एवरीवन, इट्स मी टेवा। और आई होप आप सभी ठीक हो। और सॉरी कि मैं इस वीडियो को 2 दिन के बाद अपलोड कर रहा हूँ, क्योंकि कुछ समय नहीं होने की वजह से वीडियो को एडिट करने के लिए मौका नहीं मिला है। इसका वजह से थोड़ा लेट हो गया। सो आई एम सो सॉरी। और ये एक छोटा सा वीडियो जो है मैं आज इस कास्ट की वजह से बनाने वाला हूँ, क्योंकि तो परसों मेरा बर्थडे था। तो उसमें मेरा छोटे छोटे बच्चा लोग, भाई बहन लोग में चर्च के बच्चा लोग हमको बहुत सारा गिफ्ट दिया, जो बहुत सारा ने एफबी में विश किया, इंस्टाग्राम में विश किया। लेकिन मेरा खास बच्चे छोटा छोटा भाई लोग हमको, बहन लोग हमको प्यार से गिफ्ट ला दिया है। सो इसी को आज मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। सो ये मेरा फर्स्ट अनबॉक्सिंग वीडियो होगा। सो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ कि छोटा सा बच्चा को मैंने क्या दिया होगा। सो मैंने कभी पहले इतना ज़्यादा गिफ्ट कभी नहीं मिले मेरे बर्थडे पे। सो मेरा ये फर्स्ट होगा कि इतना ज़्यादा वीडियो है, तो इसलिए मैंने बहुत एक्साइटेड होकर ये वीडियो बना रहा हूँ। सो आई होप इस वीडियो का पसंद आएगा। और चलिए देखते हैं कि इस गिफ्ट में क्या है। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ गिफ्ट को खोलने के लिए। आप भी बहुत एक्साइटेड होता होगा कि देखने के लिए। चलिए देखते हैं कि उन लोगों ने क्या क्या दिया है। जो भी दिया है मेरे लिए बहुत ख़ास है। चलिए एक बार चेक करते हैं। तब देख रहा हो ये गिफ्ट है। एक बार गिफ्ट निकलते हैं। ये गिफ्ट है, तो मैं धीरे धीरे नाम को पढ़ के बताऊँगा। मैं फर्स्टली मैं ओपन करना चाहूँगा इसका। यह लिखा है मिस पप्पी। मेरे छोटे से बहन है और चर्च के बहन मुझे प्यार दिया है। पप्पी ने क्या दिया है, क्या हो सकता है? अंदर में क्या है? इसने ये बहन ने बताया था कि बहुत मेहनत की, और मुझे लगा था इसको उसका गिफ्ट को देखे नहीं हंसने के लिए बोल रहा था मुझे। मैंने कहा कि मैं क्यों हंसूंगा, मैंने बहुत अच्छा लगा। तो जितना भी मेरा वीडियो देख रहे प्लीज़ आप सभी प्लीज़ उसके ऊपर रिएक्ट कर देना और प्लीज़ कमेंट कर देना है मेरा बच्चा ने क्या दिया। ओले सो स्वीट। देखो, हाँ देखो देखो क्या दिया है पप्पी ने, पप्पू ने या पप्पी ने क्या दिया। देखो, अरे देखो क्या दिया है। तो थैंक यू सो मच पप्पू, लव यू। नेक्स्ट गिफ्ट ये है पप्पी जो उसका बहन है, ये पप्पू का बहन है। तो उसने भी दिया मुझे, पता नहीं अब क्या लगता है अंदर में क्या हो सकता है, तो बता सकते हैं अंदर में क्या है। चलिए इसको नेल पॉलिश करना आ रहा है। नेल पॉलिश तो नहीं दिया हमको। वाह, थैंक यू सो मच। तो देख रहा हो ये पप्पू ने दिया हमको। थैंक यू सो मच। ओ सॉरी, या पप्पी, उसका बहन पप्पी। और थैंक यू सो मच पप्पी। इट्स ओके। सो नेक्स्ट इसमें यहाँ में हमको एक छोटा सा चिट दिया है। देखो इसने हमको लिख के दिया है। इसने दिया है, इस क्या नाम है इसका, मैं देख सकते हैं हम स्क्रीन में। ये है जरपी बहन। ओके, जरपी बहन ने वो क्या दिया है, हैप्पी बर्थडे डियर नाबम पंदा। ओके, हमको प्यार से निकनेम दे दिया हमको पंदा। हम पंदा देखते हैं क्या, कमेंट करके बता सकते हैं। ओके, मज़ा कर रहा है। हमको और अंदर में क्या, वाह देखो इतना सुंदर। एक हमको सुंदर सा एक हमको गिफ्ट बनाई थी। और हमको देते समय बोला था कि वो मेरा बर्थडे का बिल्कुल भूल गया था, तो रात में अचानक इमरजेंसी बनाया था मुझे। जस्ट आई वांट टू रीड आउट कि हमने क्या लिखा है। एंड मैनी रिटर्न्स ऑफ डे नाबम Panda. Okay, so for this, and may God bless you. Thank you so much. And sorry, I can't give you any gifts because I didn't remember your birthday. Sorry. Okay, so sorry लिखा है। तो थैंक यू सो मच जरपी बहन, आपने इतना प्यार से मेहनत से रात भर लिखा हो। मेहनत देखो, इतना रात भर मेहनत से लिखा है, लेकिन हम बोलते थैंक यू सो मच जरपी बहन, आप इतना प्यार दिया हमको, याद किया। और हैप्पी क्रिसमस एंड विश यू ए
हैप्पी न्यू ईयर, बाय बाय। ओके, थैंक यू सो मच, सेम टू यू। नेक्स्ट है हैप्पी बर्थडे डियर नाबम देवा, माय क्यूट एंड माय फेवरेट भैया, वेरी बेस्ट, हैप्पी बर्थडे। ये क्या लिखा है, अन्यारी दिया है। तो ये मेरा बहुत प्यारी बहन है, ये हमको गिफ्ट दिया है, हमको सुंदर सा देखो लिख के दिया है अपनी बहन ने, अन्यारी बागम। थैंक यू सो मच बहन ऐसे गिफ्ट की। तो चलिए एक बार सब अनबॉक्सिंग करते हैं अंदर। वाह, एक गिफ्ट का हमको एक चॉकलेट का हमको पैकेट मिला है। सो थैंक यू सो मच अन्यारी। एक बार अन्यारी गिफ्ट को फिर हम ट्राई करेंगे। तो चॉकलेट है, वैसे भूख लगा सुबह सुबह हमको, ट्राई करते हैं। डेरी मिल्क खाते हैं और आई होप कि आप मेरा वीडियो पसंद आएगा, इसलिए आप कुछ अच्छा होने से पहले मीठा हो जाए। तो थैंक यू सो मच। अंदर क्या लिखा हुआ है, बहुत इतना बड़ा कार्टून। ओ ये, हाँ अभी याद आ रहा है, ये दिया था एकम बागम, ये जो अन्यारी का भैया है, तो उसने हमको ये दिया था। थैंक यू सो मच इक्का। आपने जो भी दिया होगा, अपना नाम नहीं लिखा है लेकिन भी थैंक यू सो मच इक्का। क्या दिया, वाह फ्लिपकार्ट से, फ्लिपकार्ट, वाह, ओहो वाह, ये भी खाने के लिए। वाह, अभी तो आज तो दिन भर आज भी नहीं खाएगा। सो ठीक है, पहन दिया है, एक बिस्किट दिया है हमको अपनी भाई ने, लव। वाह, थैंक यू सो मच, बहुत पसंद आया हमको सच में। मेरे लिए, मेरे पास किचन नहीं था तब किचन में। थैंक यू सो मच एकम भाई, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच उसके लिए। ओके, सो और ये नेक्स्ट और बहुत ज़्यादा, और बहुत ज़्यादा है। तो इसने दिया है मुझे नाम, इसका नाम कोई, इसका अपना नाम मेंशन नहीं किया है, जो बोला है हैप्पी बर्थडे रावम तेवा। ओके, थैंक यू सो मच। जो भी दिया है ये नाम नहीं लिखा है अंदर। तो गेस्ट क्या हो सकता है, उसके बाद आप वीडियो देखने, उसके बाद बताना है। सबसे पहले सुन के देखिए, कमेंट कर सकते हैं क्या हो सकता है, पता चल गया। चलिए बड़े ओके देखते हैं। बॉक्स के अंदर और एक बॉक्स, मिस्टीरियस। मैं भी नहीं देखूंगा अभी, सबसे पहले आप देखिए अंदर में क्या है। देख लिया, ओहो वाह ये भी इतना प्यारा स्माइल, इतना प्यारा लड़की हो रहा है, देखो। देख सकते हैं, हमें इतना प्यार से बच्चा लोग दिया है। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। तो आई एम सो हैप्पी कि बच्चा लोग इतना प्यार छोटा सा सुंदर वाला गिफ्ट दिया हमको। तो ये दिया है मेरा सबसे प्यारी वाली बहन, जो कि कोई याद रहे या ना रहे हमको, ये बहन हमेशा हमको याद विश करता है, और हमेशा मेरे बर्थडे में हमेशा हमको ये गिफ्ट देता है, और हमेशा उसका जो भी गिफ्ट होता है बहुत खास होता है। और लास्ट ईयर भी बहुत सुंदर गिफ्ट दिया था हमको। तो ये है जर्मा बहन, हैप्पी बर्थडे डियर पायो, और वो प्यार से और वो पायो बोलता है, मतलब पायो मतलब हम लोग का नीचे से भैया को बोलता है। तो थैंक यू सो मच मेरी जर्मा बहन, और जर्मा बहुत प्यारी है। तो जर्मा ने मुझे ये गिफ्ट दिया, सो आई एम सो एक्साइटेड इन दिस। सो एक बार चेक करते हैं मेरा प्यारी सा बहन ने हमको क्या दिया है। वाह, काफ़ी वजन भी काफ़ी है। क्या होता होगा, मेरा बच्चा ने क्या दिया होगा। जल्दी को रहा नहीं जा। वाह, इट इज़ अ बेस्ट प्रेजेंट। देखो, थैंक यू सो मच जर्मा बहन, आपने बहुत प्यार दिया है। देखो आप देखो, ये देख लो इतना सुंदर ग्लास हमको दिया है, देखो। थैंक यू सो मच जर्मा बहन,
ये जर्मन बहुत प्यारी है। थैंक यू सो मच वंस अगेन जर्मन बहन इस छोटा सा सुंदर सा गिफ्ट के लिए। सो ये आज का लास्ट गिफ्ट हमको जिसने दिया है वो है मेरे दोस्त, प्यारी सी दोस्त है, इसका नाम है जुबली, जो इसका बर्थडे जो है ये 30 को होने वाला है। सो आप उसको विश कर सकते हो 30 ऑफ दिस मंथ। सो उसका बर्थडे होने वाला है, तो उसने मुझे गिफ्ट दिया है। वाह, इतना बड़ा चोको पाई, इतना बड़ा चोको पाई। वाह, इसको तो मैं हर वीक में खाऊंगा इसको मैं, इतना बड़ा चोको पाई सच में। देखता हूँ, अरे ओपन हो रही थी। देखो इसने क्या दिया है, टी शर्ट। ओके मैं ट्राई करके देखूँगा इसको। वेट तो मैंने ये शर्ट पहन लिया है, तो मुझे काफ़ी अच्छा महसूस हो रहा है। आई फील गुड। ओके सो थैंक यू सो मच जितना भी मेरा वीडियो देख रहा है, आप सभी को थैंक यू सो मच। ये था मेरा फर्स्ट अनबॉक्सिंग वीडियो, और जितना भी मेरा बर्थडे में विश किया है मेरे इंस्टा में और मेरा एफबी में जो भी हमको विश किया है, थैंक यू सो मच गाइस, थैंक यू, लव यू। और जितना भी मेरा बर्थडे में विश किया और जितना वो गिफ्ट दिया है, जितना भी बच्चा लोग को भी थैंक यू सो मच। और मुझे दुआ में याद रखना और ऐसे ही सपोर्ट करते रहना। मुझे पता है कि बहुत बोरिंग, बहुत खास नहीं हूँ, लेकिन भी अब सभी ने मुझे प्यार करता है। कहते हैं ना कि मतलब दोस्त को जो उसको कमज़ोर कमियों को जन की उसको दोस्त करते हैं, वो सच्चा दोस्त होता है। सो वही मुझे होप करता है कि मैं अच्छा से वीडियो नहीं बनाता हूँ, लेकिन भी आपने मुझे सपोर्ट करता, आपने मुझे पसंद करते हो, मेरे वीडियोस देखता है, तो उसके लिए आप और हम असली में सच्चा दोस्त है। थैंक यू सो मच गाइस, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।